आज देहरादून से फरीदाबाद जा रहा हूँ। तो गाइस AC बस आ चुकी थी। दोस्तों मैं अभी एंटर कर चुका हूँ रुड़की में। एक कैंप और द्वार है जो कि रुड़की में मिलिट्री एकेडमी का है। दोस्तों बस रुड़की बस स्टैंड से होके जाती है। पहले बस स्टैंड के अंदर जाती है, फिर वहाँ से बाहर निकल के तब जाती है। दोस्तों अभी तक बारिश लगी हुई थी, अब थोड़ी बंद हो गई है। अब मौसम सही हो रहा है, एकदम ठंडा। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अभी खतौली। यहाँ पे लंच वगैरह करेंगे। अभी यहाँ पे एक होटल में रुकी हुई है गाड़ी, तो यहाँ पे देखते क्या क्या मिलता है खाने के लिए। चलो दोस्तों अब खाने के लिए चलता हूँ। दोस्तों मैंने मंगाया आलू के पराठे और दही और अचार। तो अभी हम पहुंच चुके हैं गाज़ियाबाद मोहन नगर। गाड़ी एंटर कर चुकी है गाज़ियाबाद में। तो दोस्तों ये देहरादून का सफ़र मेरे फरीदाबाद तक का आपको कैसा लग रहा है, अभी बने रहे ब्लॉग में और देखते रहे सुंदर सुंदर नज़ारा। तो अभी हमारी गाड़ी पहुंच चुकी है फरीदाबाद और दिल्ली के बॉर्डर पे। मैं पहुंच चुका बदरपुर बॉर्डर पे। तो दोस्तों मैं पहुंच चुका हूं अभी फरीदाबाद के बस स्टैंड। ये है मॉल, द मॉल ऑफ फरीदाबाद, जो बस स्टैंड के साथ अटैच है। गाइस मैं पहुंच चुका था बस अड्डा फरीदाबाद की। दोस्तों मैं बस स्टैंड में पहुंच चुका हूं। तो यहाँ से मैं ऑटो पकड़ूंगा, ऑटो पकड़ के फिर मैं जाऊंगा अपने घर की और। चलो फिर चलते हैं दोस्तों। तो गाइस मैं पहुंच चुका हूँ दोस्तों, मैं पहुंच चुका हूँ अभी अपनी बुआ के घर पे। गाइस हम पहुंच चुके हैं। हेलो गाइस, और सब ठीक है? घर में सब ठीक ठाक है? बढ़िया बढ़िया, नमस्ते। बस ये बनाता। तो गाइस मैं पहुंच चुका था बुआ के घर पे। तो बुआ भी ब्लॉग देखिए मेरा, ये रक्षाबंधन वाला। तो बुआ मेले रोटी बना रही है।
वो बोरी यहीं खा के जा। तो बुआ रोटी बना रही है, वो बोरी यहीं से खा के जाइयो। तो गाइस आ चुकी थी मेरे बुआ ने खाना। बुआ ने बनाया लौकी आलू की सब्जी, रोटी दी। तो गाइस बुआ के घर से मैं अपने घर जा रहा हूँ। खाना वगैरह बुआ के यहाँ खा लिया। चलो फिर। और यहाँ से मतलब 200 मीटर है, 200-250 मीटर है मेरा घर। मैंने अंशुवंशी तक आइसक्रीम ले लिए। तो दोस्तों मैं पहुँच चुका अपने घर पे। यहाँ अंशु पहुँच चुका हूँ अपने घर पे। हेलो सर, गेट खोल। हेलो गाइस, हेलो गाइस। चलो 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 चलो, ये दूसरे मेहमान आ रहे हैं। पहुँच चुका अपने घर पे। ये अंशु सेठ, भाभी खाना बना रही। अंशिता नमस्ते। बढ़िया। मम्मी टीवी देख रही है। अब करते हैं हम अपने कपड़े चेंज। गाइस अंशिता यहाँ पे आइसक्रीम, दोस्तों मैं आइसक्रीम लाया था घर के लिए, तो अब अंशिता लिखा गया आइसक्रीम सबके लिए कटोरी में। चलो अब आइसक्रीम का मजा लेते हैं। चलो नियान ना नियान काट दो। अंशिता के लिए मैं ये भी लाया, मैं भी थोड़ी। आज के ब्लॉग में एंड करते हैं। आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए गुड बाय।